ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجل بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كسبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريض أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضون أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين تمام تعريف الله رب العالمين کے لیے جو تمام جہانوں کا ایک و تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام و اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر معزز حاضرین اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ کی اس آیت میں جن محبتوں کا تذکرہ کیا ہے وہ محبتیں عموماً جب آدمی کے سامنے ہوتی ہیں تو ان محبتوں کی بنیاد پر وہ اللہ کے احکامات اور رسول کی تعلیمات اور اللہ کے دین پر عمل اور اللہ کے دین کے لیے کوشش اللہ کے دین کے لیے جہاد یہ تمام چیزوں کو وہ چھوڑ دیتا ہے اللہ رب العالمین نے کامل ایمان کی اور کامیابی کی جو وجوہات بیان کی ہے اس میں سے ایک یہ ہے قل ان کان آباؤکم کہہ دیجیے کہ تمہارے باپ وابناؤکم وإخوانکم تمہارے بھائی تمہارے بہنیں وازواجکم تمہارے بیویاں وعشیرتکم وأموال اقترفتموها تمہاری اولاد اور تمہارا مال وتجارت تخشون کسادہ وساکن ترضون احب الیکم من اللہ ورسولہ وہ مال تجارت جس کے گھاٹے اور خسارے کا ہمیشہ تم کو خوف ہوتا ہے یہ تمام چیزیں اگر اللہ اور اس کے رسول کے راستے میں جہاد کرنے سے مانے ان تمام چیزوں سے بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول کے راستے میں جہاد کرنا نہ ہو جائے واللہ لا یہدی القوم الفاسقین اللہ رب العالمین فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا کامیاب نہیں کرتا جن کے اندر یہ خامیاں موجود ہوں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ماضی کے جو واقعات بیان کیے ہیں انبیاء کرام کی تعلیمات اور انبیاء کرام کی قوموں کے اس میں بھی یہ چیز نمایاں طور پر نظر آئے گی کہ وہ قومیں ناکامی سے اور نامرادی سے دوچار ہوئی اللہ کا غضب ان کے اوپر نازل ہوا جن لوگوں نے نبی کی تعلیمات پر عمل نہیں کیا اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنا اور اللہ کے راستے میں کوشش کرنا اور اللہ کے راستے میں آگے بڑھنے کی بجائے بزدلی کا مظاہرہ کیا یا کم ہمتی کا مظاہرہ کیا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بڑا مشہور ہے کہ آپ اپنی قوم کو جب لے کر کے نکلے اللہ رب العالمین کے حکم پر تو آپ
जब पुस्तक दुनिया पहुंचे तो आपने अपने कौम के लोगों से बनी इसराइल के लोगों से खिताब करते हुए इरशाद फरमाया था कि ये सामने जो शहर है अल्लाह रब्बुल आलमीन इसकी फतेह की खुशखबरी तुम्हें सुनाता है, मुकाबला कर अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें फतेह अता फरमाएगा। बुजदिली का यह आलम, कभी मती का यह आलम के वो कहते हैं आप और आप का रब जा करके लड़ेंगे और जब फतेह हो जाएगी तो हमें बताएंगे। तफसीली रिवायतों में भी यह भी है कि वो लोग बड़े कुव्वत वाले लोग थे, कहा कि हमको इससे मुकाबले की हिम्मत नहीं है। अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खुशखबरी सुना रहे हैं कि अल्लाह ताला तुम्हें खबर देता है इस बात के अल्लाह रब्बुल आलमीन कि तुम्हें फतेह होगी, ये तुम्हारे लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लिख दिया है, लेकिन ऐसे मरहले पर पस्त हिम्मति और कमजोरी का मुजाहरा करती है। बनी इसराइल के वाकयात में अक्सर उबेशतर ये चीज नजर आएगी कि अल्लाह ने इरशाद फरमाया समिअना व असैना, सुना और मुखालफत की। अल्लाह के नबी ने कोई हुक्म दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल करता, उसकी मुखालफत की और इसकी बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का गज़ब उनके ऊपर बार बार नाजिल हुआ। वादिया तय में ये इसी नाफरमानी की बुनियाद पर 40 साल तक भटकते रहे, पूरी एक नस्ल जो इनकी है खत्म हो गई, पूरी के पूरी नस्ल। मन्ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतारा बताया शुरू करने के नबी के पास आकर के कहते हैं कि हमें एक ही किस्म का खाना बार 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 खाने की वजह से तबीयत में वो बात नहीं है, उम्र उम रही है, इसलिए लहसुन प्याज और मसूर की दाल बड़ा अल्लाह ताला ने इशारा फरमाया उसका बता दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल करता उस नियामत पर शुक्र अदा करने की बजाय यह उन लोगों का मिजाज था। जब आदमी के अंदर अमल की कमी, इताअत की कमी, दीनी जज्बे की कमी होती है तो यह मिजाज होता है कि वो इकदाम के मौके पर अमल करने के मौके पर तरह तरह के हीले और बहाने तलाश करता है और तरह तरह की मुख्तलिफ अंदाज में तदबीरें इख्तियार करता है ताकि उसको कुर्बानी न देना पड़े, अपने माल की, अपने जान की, अपने वक्त की, अपनी सलाहियतों की कुर्बानी न देना पड़े और मुख्तलिफ हीले और बहानों से अपने आप को या तो वहां से अलग कर लेता है या उस महाज पर ही मौजूद नहीं होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये उन लोगों के बारे में इरशाद फरमाया जिनके अंदर इताअत का जज्बा नहीं होता है कि पूरा के पूरा माहौल अगर आप देखेंगे तो ग़ज़वा-ए अहज़ाब के मौके पर जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर पेश किया है कहने ईमान जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करने वाले थे सहाबा किराम लोगों का किरदार क्या था उस मुश्किल मरहले में और मुनाफिकीन का किरदार क्या था, यहूद का किरदार क्या था, मुशरिकीन मक्का का किरदार क्या था। सारे लोग एक साथ मिल गए, मुनाफिकीन अंदर से मिले हुए थे, यहूद, मुशरिकीन मक्का और नजद के अतराफ के जो कबाइल थे, कबीले बनू अत्फान के जो लोग थे, ये पूरे के पूरे एक साथ हो गए। ऐसी सूरत हाल जब मुनाफिकीन ने देखी तो उनकी जमानों के जो तबसरा है अल्लाह ने कुरान में नकल किया है वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी तो कहते थे अब कैसरो किसरा के और जमीन के मालिक रहेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन जमीन पे खिलाफत देगा, लेकिन यहां सूरत हाल यह है कि अगर हम कजाए हाजत के लिए निकलते हैं पेशाब और पाखाने के लिए तो जान का खतरा लगा हुआ है। बल्कि कुछ मुनाफिकीन ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर के कहा कि अल्लाह के रसूल हमारे घर खुले हुए हैं, मदीना के मजाबाद के इलाके में हमारे बीवी बच्चों की सूरत हाल है, हमको अपने घर जाने की इजाजत दीजिए। और यह सूरत हाल के मंजर देख करके अहले ईमान के भी कुछ लोगों के दिलों में यह ख्याल आया, बनू सलमा के लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत मांगने के सिलसिले में आपस में गुफ्तगू करना शुरू कर दी। इसका नुकसान क्या होता है कि जब अहले ईमान के ऊपर मुसीबत पड़े, अल्लाह और उसके रसूल की बात पर अमल करने के लिए बड़े इम्तिहान और आजमाइश की जरूरत हो तो ऐसे मरहले पर आगे बढ़कर के हौसला मंद किरदार अदा किया जाता है और अल्लाह के लिए और उसके रसूल के लिए दीन के लिए डटा जाता है, ना कि ऐसे हालात पैदा किए जाए कि कमजोर ईमान के लोग मुतसलसल होकर के ईमान और अमल से पीछे हट जाए। ये किरदार नहीं होता, ये किरदार जिन लोगों का होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुनाफिकीन का तज़किरा किया कि ये मुनाफिकीन
और सलाम जाहिर की जाती है और क्या मिसाल पेश की जाती है। सहाबा इकराम का किरदार आपको नजर आएगा इसमें कि सहाबा इकराम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किस तरह लगे हुए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसी हिकमत इख्तियार की। आज हमारे यहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के इजहार का तरीका जो लोगों ने निकाल लिया है, आपकी इताअत और आपकी मोहब्बत जज्बे ईमान है। अल्लाह के नबी ने खुद इरशाद फरमाया सही बुखारी की रवायत है, हत्ता कुना पहले ही वाले भी वो अलग ही और नासिर में आदमी के दिल में अगर उसकी जान से अपने तमाम माँ बाप सब लोगों से बढ़ करके अल्लाह की रसूल की मोहब्बत ना हो जाए तो वो मोमिन नहीं हो सकता। जरूरी है कि अल्लाह के रसूल से सबसे ज्यादा बढ़कर मोहब्बत करे, लेकिन मोहब्बत का इजहार किस तरह करे, वो तरीका क्या हो। सहाबाए किराम सबसे बढ़कर अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने वाले थे, मामूली इशारों पर अपनी जान को कुर्बान कर देने वाले। अल्लाह के नबी से कहते हैं, अल्लाह के रसूल जो माल आप ले लेंगे वो हमको ज्यादा महबूब है इसलिए कि आपने कबूल कर लिया अल्लाह के रास्ते में उस माल से जो हमारे पास रह जाएगा। अल्लाह के नबी हमें आप हुक्म दीजिए, पहले हम आपके साथ चलेंगे और ठाटे मारते समुद्र में अपने घोड़ों को खुदा देंगे। अल्लाह के नबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमें सिर्फ हुक्म दीजिए, हर किस्म की कुर्बानी देने के बाद वो खुश बड़ा मशहूर वाकया ग़ज़वा उहुद में सहाबी ज़ैद बिन सानआ का वाकया कि उनको इतने जख्म आए थे कि वो हरकत नहीं कर पा रहे थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनके बारे में पूछा तो सहाबा इकराम तलाश करते हुए जब उन तक पहुंचे तो पूरा बदन जख्मी था। इरशाद फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरियाफ्त कर रहे हैं, पूछ रहे हैं तुम्हारा हाल क्या, कुछ कहना है कहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ कहना चाहेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी गई कि जख्म इतना है कि हरकत नहीं की जा सकती, पूरा बदन जख्मी है, तलवार तीर नेज़े पूरा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए करिए। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो कुछ दूर पर खड़े होकर उनसे दरियाफ्त किया, इन्होंने अपने पूरे बदन की तवानाई को समेटा और समेटने के बाद पूरे बदन की तवानाई को समेट कर अपने बदन को खींच कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब किया। और जब आके करीब हुए कुछ नहीं था, पूरी आंख खुली और उसके बाद एक जुमला कहा, उस तो रब्बी काबा काबा के रब की कसम पर कामयाब हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैर के पास आपका सर धीर से जमीन पर के सहाबा इकराम के इशारा कुर्बानी के जो वाकयात ऐसे बेशुमार वाकयात हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो उन्होंने कुर्बानी की। माल के लिए जब आपने हुक्म किया था पूरा पूरा माल ला करके लगा दिया, जब ग़ज़वे के लिए निकले तो अपने खून के मुकाबले तलवारें लेकर खड़े हो गए, जब हिजरत का हुक्म किया तो बदन के कपड़ों पर अपने घरों से निकल गए अल्लाह के दीन की हिफाजत के लिए। सहाबा इकराम का जो किरदार उस पर पेश किया गया है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हिकमत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत सहाबा इकराम से बढ़कर की, दुनिया में किसी भी गिरोह ने अपने कायद से ऐसी मोहब्बत के अमली सबूत की ऐसी मिसालें नहीं पेश की। तारीख इससे तासीर है, मुफलिस है कि ऐसे जानिसार साहबा इकराम ने किस तरह मोहब्बत की, क्या नारे लगाए, क्या जुलूस निकाले, क्या झंडियां लगाए। और हमारे यहाँ 12 रबीउल अव्वल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जिसको कहा जाता है, हालांकि सिलसिले में इख्तलाफ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाद लोगों ने कहा है 8 रबीउल अव्वल और बाद लोग कहते हैं 9 रबीउल अव्वल। वफात पर इस बात का इत्तेफाक है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात 12 रबीउल अव्वल को, पहले इसे 12 वफात कहा जाता था, अभी इसे मिलादुन नबी कहा जाता है। वरना कुछ दिनों पहले तक के तो सभी इसको वफात का दिन मानते थे, उस दिन झंडे लगाना, खुशियां मनाना, जुलूस निकालना, क्या अल्लाह के नबी ने इसका हुक्म दिया, क्या अल्लाह के रसूल के सहाबा इकराम ने मोहब्बत का इजहार इसी तरीके से किया, उसी बुनियाद पर किसी के ईमान को नापना और तौलना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत यह है कि अल्लाह के नबी के हुक्म पर फौरन अमल किया जाए, अपने सर को झुका दिया जाए, अल्लाह के रसूल के तरीके को अपनी जिंदगी में नाफिज किया जाए, अल्लाह के रसूल की सीरत को उसवा नमूना बनाकर उसके मुताबिक अमल किया जाए, यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। वरना आपकी जात से मोहब्बत ये एक मुस्तकिल उनवान है। अगर मैं सिर्फ गैर मुस्लिमों के अकवाल सुनाना शुरू कर दूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक्दस कैसी थी, अल्लाह ने कैसा बनाया था उनको, कैसी जामे कमाला शख्सियत थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आपकी सीरत पर
आपकी शख्सियत पर जो तबसरा गैर मुस्लिमों ने किया, बाकायदा लोगों ने किताबें लिखी है सचिन, सिर्फ उनके अखबार। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानी तारीख के बेमिसाल शख्सियत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साथ मुशरिकीन मक्का इसको मानते थे, जिन्होंने आपको कत्ल करने के लिए आपके दरवाजे पर 40 नौजवानों को तलवारें लेकर के बैठाया था, वो मानते थे कि आपकी साथ बेमिसाल है। उनकी नस्लों ने ऐसा मकारिमे अखलाक, मुजस्सम अखलाक का ऐसा नमूना, ऐसा सलीम, ऐसा पुरतबार और तहम्मुल मिजाज इंसान उनकी नस्लों ने नहीं देखा था। इसीलिए वाकयात मिलते हैं कि काबुल्ला की तामीर जदीद हुई उनके दौर में, तो पत्थर उसको रखने पर नजर हुआ, तमाम कबाइल चाहते थे कि ये एजाज हमको मिले, तलवारें निकल गई, कहा जो बचेगा वो रखेगा, मशहूर वाक्य है। फिर इस पर ये हुआ कि जो कच्छप से पहले कल दाखिल होगा काबुल्ला में वो रखेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाखिल हुआ तो एक जबान से सबने कहा था साजिद को अमीन ना, एक जबान से कहा था सबने। और फिर आपने जो दानिशमंदाना फैसला किया कि हर किसी को उठाने का एहसास हासिल करना था, आपकी चादर बिछाई उसके ऊपर हाथ का सोच रखा और तमाम सरदारों ने मक्का से कहा कि चादर का एक सिरा पकड़ लिया, हर किसी ने उठाया, सबको उठाने का एहसास मिल गया और सबकी मुसद्दका शख्सियत जिसको सब तस्लीम कर चुके थे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से उठा करना सब कर दिया, क्योंकि यही अकेली शख्सियत थी जिस पर सबका इत्तेफाक हुआ। ऐसे बेशुमार वाकया थे, लेकिन वही मुशरिकी ने मक्का जब आपने नबूवत का ऐलान किया तो क्या हुआ, सबसे पहला मुखालिफ जिसको आज लोगों ने उस्वा बनाया है अबू लहब, कि उसने अपनी लौंडी को इशारा किया तो उसको उस्वा बनाया है। पहला मुखालिफ जब आपने ऐलानिया दावत दी तो पहली आवाज जो अल्लाह के नबी के खिलाफ उठी ये इसी अबू लहब की थी। क्या आपने जब दावत दी तो क्या कहा, तब्बल लका हाजा जमात ना मोहम्मद दाऊदुल्लाह अस्तगफुरुल्लाह सुबह अस्तगफुरुल्लाह, इसी की थी जिसको आज लोगों ने जुलूस के लिए उसवा नमूना बनाया। मैं उसको वहां पसादा लंबी बात नहीं कर सकता, अल्लाह के नबी सहाबा इकराम ने कहा किस बात का सबूत है विलादत के दिन का, यानी तारीख में ये दिन खास कोई किस्म का जश्न मनाना उन लोगों के यहाँ कोई रिवायत नहीं थी, जिन्हें इम्मा में तकलीफ की जाती है मामूली अमल भी अगर कराया जाता है और उस पर अगर कोई शिक्षक से जुमला कहता है तो कहते हैं मंत्री मसला है, हम शाफई हैं, हमारे इमाम का इमाम को ये नहीं समझा, आपको इमाम से ज्यादा समझता है। कुरान वालीज आता है तो अपने दिमाग को बाजू रख करके ये जुमला कहते हैं, कुरान को ठुकरा देते हैं, हदीसों को रद्द कर देते हैं अपने इमाम की कौल पर। लेकिन यहाँ इमाम हनीफा रहमतुल्लाह हमारे महाराष्ट्र का जो जुलूस निकलता है उसकी खिलाफत हाउस को उसकी तारीफ उठा कर देख लीजिए, कब निकला और क्यों निकला, अंग्रेजों के दौर से उसकी इजाद हुई थी, इससे पहले उसकी कोई सबूत नहीं थी। ये गलत तवील बहस हो जाएगी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत यह है कि आपके उसवे नमूने को अपनाया जाए, आपकी सीरत को अपनाया जाए। ग़ज़वा अहज़ाब में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या, सहाबा इकराम का तरीका क्या था, इख्तिसार के साथ ग़ज़वा अहज़ाब में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये नहाय नाज़ुक कौन आया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से वही कीजिए कि आपको अल्लाह की मदद आएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सात दिन वादा को जब भेजा बनु कुरैज़ा और वहां से जब ये खबर आई कि बनु कुरैज़ा के लोगों ने गद्दारी कर दी है, हालात इंतहाई मखदूश, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर कपड़ा डाल दिया आपने, कुछ देर आप लेटे रहे, सहाबा इकराम इंतहाई बेचैन, उसके बाद उठे और आपने हौसला दिया हक के लिए, सच्चाई के लिए, दीन के लिए लड़ने वालों को हौसला दिया। हौसला दिया जाता है मखदूस हालात में, हौसले थोड़े नहीं जाते, ये बड़ा फिकिर का काम है। कहा अल्लाह तुम्हें खुशखबरी सुनाता है और उसके बाद आपने एक टुकड़े निकाल करके मदीना की तरफ रवाना की, ये औरतों और बच्चों का ये जो टुकड़ी है यह ख्याल रखिए। इस दौरान खंदक से खंदक को करने की मुशरिकीन ने कोशिश की, अमर बिन अकूत बहुत बहुत पहलवान था, बहुत ताकतवर, हमारे यहाँ ताकतवर आदमी को देख करके लोग, दौलतमंद आदमी को देख करके, होदे वाले को देख करके हक नाहक सही गलत सबको फर्क हो जाते। उसने जब ललकारा उसके बारे में मशहूर था 1000 हजरत अली रजी अल्लाह तआला और हजरत अब्दुल्लाह बिन सुबैर, हजरत सुबैर अब्दुल्लाह बिन सुबैर ये दोनों खंदक में दाखिल हुए और इन दोनों ने मुकाबला किया।
इकरामा रजी अल्लाह तआला ने जो बात नहीं मान लाए थे अबू जहल के लड़के, वो भी थे। अमर बिन अब्दुद मारा गया उसमें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत हाल में जो हिकमत अमली इख्तियार की, जब रात हुई मशहूर वाकया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यहाँ पर देखिए एक चीज, जो आयत होता है आदमी की क़यादत का कुछ ना कुछ छोटा बड़ा नहीं होता है। एक आदमी घर में बाप होता है तो वो कायद होता है अपने बच्चों में। एक आदमी अगर किसी इदारे में जिम्मेदार है, मस्जिद में जिम्मेदार है, मदरसे में जिम्मेदार है, जमात में जिम्मेदार है, तो वो वहां पर कायद है अपने तमाम के तमाम मुतअल्लिकीन का। बाज लोग शहरी सतह पर कायद होते हैं, बाज लोग मुल्की सतह पर कायद होते हैं। कायद को कैसा होना चाहिए, हमारे यहाँ ये लकब तो फौरन किसी को भी मिल जाता है अमीर का, कायद का, लेकिन क़यादत किस तरह की जाए मुश्किल हालात। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का एक सबक यह है कि सहाबाए इकराम में मुख्तलिफ अंदाज के लोग थे। बास लोगों की ज़हानत इंतहाई ऊंची थी, बास ज़हानत के उस मकाम पर नहीं थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी सहाबी को, सहाबाए इकराम को आप देखिए, उसकी सलाहियत के मुताबिक ही काम किया। ये कायद का काम है, उसके अंदर सलाहियत। आप तारीख पढ़िए, खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला इस्लामी नहीं इंसानी तारीख के बेमिसाल जितने सारा रखे, लेकिन आपको दावत के महत्व पर आपने कभी नहीं भेजा। अल्लाह के नबी दावत के महत्व पर भेजा। मुसाब इब्न उमैर रज़ी अल्लाह तआला इनको मुकरी कहा जाता है, मुकरी। मदीना गए जब थे तो अल्लाह के नबी की हिजरत से पहले यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना जब हिजरत करके पहुंचे तो मदीना के हर घर में इस्लाम पहुंचा दिया था। और एक दिन में सात माह और सात बिन उबादा के दोनों के कबीले और दोनों सरदारों ने एक दिन में आपकी दावत पर इस्लाम कबूल किया था। वो एक अलग वाकया बड़े हकीमाना अंदाज में समझाया था। सात बिन उबादा आए इनके पास तो कहा, तुम हमारे यहाँ नौजवानों को आकर के भड़काते हो और उनको बरगलाते हो और तरह तरह की बातें बनाते हो। कहा कि कोई बात नहीं, आप सिर्फ मेरी बात सुन लीजिए, अगर कबूल करने के लायक हो तो कबूल कर लीजिए और नहीं तो कोई बात नहीं। कहा आपने माकूल बात की। जब कुरान की आयत तिलावत करना शुरू की उनके सामने और तौहीद पेश की, अल्लाह की अजमत पेश की कि अल्लाह ताला ने बंदों को बंदगी का सही मकाम दिया है, अपनी जैसी मखलूक के सामने झुकना नहीं। ये तो तुम अपने हाथों से बना करके जिनको पूछते हो इनको सामने झुकना नहीं। उन्होंने जब ये सब बातें सुनी तो कहा तुमने बिल्कुल इंसाफ की बात कही। यहां पर एक बात याद रहे, नए नए इस्लाम कबूल किए हुए एक शख्स से कल मुलाकात हुई, बड़ा प्यारा जुमला उसने कहा। इस्लाम कबूल करने के सिलसिले में जब मैंने उनसे सवाल किया कि किस चीज की बुनियाद पर तुमको इस्लाम की तरफ रहबत हुई और तुम्हारे दिल में इस्लाम की बात आई, तो कहने लगे कि मैं अरब में था, एक बार तो मुझको जरा सा तकलीफ आई, परेशानी आई। परेशानी जब आई तो मेरा कोई मामूद नहीं था वहां, मेरा कोई मामूद नहीं था, मैं किससे मानू। तो सबूर कीजिए, जितने भी छोटे मामूद आने बातिल हैं क्या कायनात के हर खित्ते में है, हर इलाके में है, शौक लगा मुझको, बस यही से मुझको यह ख्याल है मेरा कोई मामूद वहां नहीं। क्योंकि महबूदों का तो घर है, महबूदों को तो एक खास जगह हमने बिठा रखा है, उनके इलाके हैं, वही नहीं वो अल्लाह है जो हर मकाम पर बनने की जरूरतों को पूरा करता है। जब समझाया उन्होंने तौहीद कबूल कर ली। अब उन्होंने कहा कि मेरे पीछे अच्छा क्यों, अगर तुम इसको समझाने जाओ तो पूरा कबीला मुसलमान हो गया, औस पूरा कबीला। ये अपने अपने कबाइल के सरदार थे, जाकर के साथ बिन उबादा से कहा। साथ कहते हैं कि तुम्हारा वो चेहरा नहीं है जो गया था, बल्कि वारसी में चेहरा ही बिल्कुल अलग है, बदला हुआ है, नूर था ईमान का। जब वापस आए तो कहा देखो मैंने तो बात कर लिया, तुम जाकर के बात कर लो, मैं अपने कबीले के सिलसिले में गुफ्तगू कर चुका। जब क्या गए तो इनसे भी इसी तरीके से गुफ्तगू हुई, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हिदायत देना था, इन्होंने भी हिदायत कबूल कर ली। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मातहत सहाबाए इकराम के अंदर जो सलाहियत में थी उसको इस्तेमाल किया। हजरत अली रजी अल्लाह तआला को कभी आप झंडा दे रहे हैं, अबू बकर उमर रजी अल्लाह तआला को मुश्किल मरहले में साथ लेकर के जा रहे हैं। मुख्तलिफ सलाहियतें थी सहाबा इकराम की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको इस्तेमाल किया। ग़ज़वा खंदक के मौके पर, आज़ाद के मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रवायत है, अल्लामा इब्न कसीर ने नकल की है,
कि हजरत अबू हजरत उज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हु एक मजलिस में बैठे हुए थे, तो किसी ने कहा कि आपको तो बड़ा अच्छा मौका मिला कि अल्लाह के नबी की सोहबत नसीब हुई, आपको दीदार किया और आपके साथ कुर्बानियां की, दी काश मुझे भी मिलता। हजरत उज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा अच्छा तुम ये कह रहे हो, सुनो हमने कैसे हालात गुजारे। जब आजाद की रात थी, इतनी शदीद सर्दी थी और ऐसी काली रात थी कि कोई शख्स आपके पास से हटना दोबारा नहीं था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और कहा कि कौन है जो आज मेरा काम करे वो और मैं जन्नत में साथ में नहीं हूं। खौफ का क्या आलम था, सर्दी कैसी थी, मौसम कैसा था, इसका अंदाजा लगाओ, कोई आवाज नहीं। तीन मरतबा अल्लाह के नबी ने कहा, उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं हुज़ैफा उठो। 1400 सहाबा इकराम में से एक नाम अल्लाह के नबी ने लिया हुज़ैफा रज़ी अल्लाह तआला। ये यूं ही नहीं था कि आपने बस एक नाम ले लिया जो आपके ज़हन में आ गया, जिस काम पर भेजना था उसकी पूरी सलाहियत इनके अंदर थी। हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह तआला आप उठे, कहते अल्लाह के नबी अगर मेरा नाम नहीं लेते तो मैं नहीं उठे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, इंतहाई मखदूस हालात हैं लेकिन अल्लाह के नबी ने एक हुक्म दिया, अब कुछ हो जाए उसकी फरमा बरदारी करना है, हमारे सामने हमारा फायदा आता है, हमारे ताल्लुक आते हैं सब मेंटेन कर ले जाते हैं, शरीयत और इस्लामी तालीमात को छोड़कर माफ करना। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तौफीक देवे कि सारी चीजें अल्लाह की रजा और रसूल की तालीमात पर कुर्बान करने की रब्बुल आलमीन हमें तौफीक दे। उठे कहा हुज़ैफा जा करके लश्कर की खबर लेकर गया, मुशरिकीन के और कुछ न करना सिर्फ खबर लेकर, कोई ऐसा काम न करना कि वो भड़क उठे। इधर ये हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आंधी दे दी, इतनी शदीद आंधी। अब जा सकते हैं हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला कहे तो इरशाद फरमाते हैं हमारे यहाँ लोग इनकी उनकी ज़हानत और अकवाल सुनाते हैं, सहाबा इकराम की ज़हानत के वाक़यात अगर आप पढ़ें बेमिसाल। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको 1400 साल पहले जो चुना था क़यामत तक के रहने वाली हिदायत की जिम्मेदारी जिन कांधों पर डाली थी वो मामूली लोग नहीं थे, बेमिसाल थे ज़हानत। हज़रत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला कहते हैं जब मक्का लश्कर में गया मक्की तो सब लोग आग जला करके उसको ताप रहे थे, आग मैं भी एक जगह जाकर बैठ गई। अबू सुफियान बड़े चालाक, उनको एहसास हो गया, ऐलान किया लोगों हर शख्स को अपने बाजू वाले को चेक कर लेगा, अपने साथी को, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लश्कर के कुछ लोग हमारे यहाँ आ चुके। हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला कहते हैं जैसे ही ऐलान खत्म हुआ मैंने बाजू वाले की कलाई पकड़ी और उससे पूछा तेरा नाम क्या, उसने पूरा एड्रेस बता दिया। अब पूछने वाले से कोई पूछता है यह वाकया सुन रहे हैं तो उनको कैसा लग रहा है, मगर इसमें आपने सोचा कितना हाजिर दिमाग आदमी चाहिए था, फौरी एक्शन। हम रहते तो बोलते नासिक का बोलेंगे कि खोड़ता कहां का बोलेंगे, पूछने वाले से यह ऐसे ही आदमी की जरूरत थी जो ऐसे मुश्किल मरहले पर फौरन सामने वाले से तेज इच्छा कर ऐसे आदमी की जरूरत थी। अल्लाह के नबी ने यूं ही नहीं कहा था हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला, वो कहते हैं कि अबू सुफियान मेरी तलवार के हिसाब में था, अगर ताक कर मारता तो मार देता, लेकिन अल्लाह के नबी की बात क्या है और कितने तहम्मुल और बुर्दबारी थी इनके अंदर। मैंने इससे पहले बताया ग़ज़वा उहुद में इनके वालिद को शहीद किया गया, क्या कहा था इन्होंने, अल्लाह लोगो अल्लाह तुम पर रहम फरमाए, ये तो मेरे वालिद के मान थे, इतने तहम्मुल और बुर्दबारी थे, ऐसा बुर्दबार है। हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला कहते हैं जब आंधी चली और ऐसी आंधी कि खेमे उलट गए, हांडियां उलट गई, ठहरना मुश्किल हो गया, अल्लाह ने खौफ डाल दिया। अब ऐसे मरहले पर अगर आपको सुफियान को मार दिया जाता और शोर हो जाता कि हमला हो चुका है तो आंधी का ख्याल छोड़कर लोग मुकाबले पर खड़े हो जाते, आपने कुछ नहीं किया, खामोशी से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। अबू सुफियान ने ऐलान किया चलो, अरे इधर कबीला बनू अफान के जो लोग थे 6000 थे और ये 4000 था सदा का रस्ते में जमा, इनको हटाने के लिए इन मुश्किल हालात में अल्लाह के नबी ने एक काम ये किया, हजरत साद बिन माज और साद बिन अबादा दोनों को बुलाया, इनका काफला वहीं से गुजरता था, इनके ताल्लुकात थे उस जमीने से, कहा अगर तुम कहो क्योंकि मदीना पर हमला है तो
तो इन दोनों को एक तिहाई मदीना में पैदावार देकर के मैं इनसे सुला था। क्या जवाब दिया था हजरत? सात भी नवादा और सात भी महाज ने कहा अल्लाह के नबी अगर यह आपका हुक्म है तस्लीम, और अगर बतौर मशवरा आप तलब कर रहे हैं तो जब आप मुशरिक थे और ये भी मुशरिक थे, और ये तो अभी भी मुशरिक है, जब हम भी मुशरिक थे उस वक्त तो सिवाय मेजबानी के एक खंदुम का गेहूं का एक दाना हमसे नहीं ले सकते थे, अब ईमान के बाद ये लेंगे? अल्लाह के नबी परवाह नहीं कीजिए, हम आखिरी सांस तक आपके साथ हैं। मत ख्याल कीजिए अल्लाह के नबी की इरादा था, ये बनु कत्फान के 6000 के भी फरार। अल्लाह के नबी के पास हजरत हुज़ैफ़ा आए, सर्दी शदीद थी, आपने अपनी चादर में उनको ओढ़ा दिया। हजरत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं इतनी शदीद सर्दी थी उसके बाद मैं सोया तो सोया ही, आखिर अल्लाह के नबी ने मुझको दिन में होने पर उठाया। ये पूरा का पूरा